फैक्ट नंबर 3, क्या आपको पता है जब कोई अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में जाता है तो उसकी लंबाई 2 से 3 इंच तक बढ़ जाती है, क्योंकि वहाँ ग्रेविटी यानी गुरुत्वाकर्षण मौजूद नहीं होता, जिससे रीढ़ की हड्डी से जुड़ी लचीली हड्डियां ग्रेविटी ना होने से फैलने लगती है। नंबर 2, एक इंसान बिना खाए 1 महीने तक जिंदा रह सकता है और बिना पानी पिए 7 दिन तक, लेकिन ऑक्सीजन के बिना केवल 10 मिनट तक ही जिंदा रह सकता है। नंबर 1, जब हम छींकते हैं तो हमारे छींकने की रफ्तार 100 मील प्रति घंटा होती है। यदि हम इसे जबरदस्ती रोकने की कोशिश करें तो इससे हमारे कान के पर्दे और गला भी फट सकता है।